इस तरह दांतों को घिस जाना कोई सामान्य बात नहीं है, ये सिर्फ ब्रक्सिज्म वाले पेशेंट्स के अंदर पाया जाता है। ब्रक्सिज्म एक ऐसी हैबिट है जो कि पेशेंट को स्ट्रेस के कारण होती है। इसके अंदर पेशेंट को पता भी नहीं चलता कि वो कब दांत को पीस रहे हैं, कब अपने दांतों पर स्ट्रेस डाल रहे हैं। और जब इनके दांत घिसने लग जाते हैं तब उनको सेंसिटिविटी और टीएमजे डिसऑर्डर होना स्टार्ट हो जाता है। टीएमजे डिसऑर्डर के बाद में उनको पेन कंटिन्यूसली रहता है। मोस्टली केसेस के अंदर डेंटिस्ट नाइट गार्ड बनाकर देते हैं, जिसके कारण पेशेंट अपने दांतों को घिस नहीं पाता और ब्रक्सिज्म की हैबिट धीरे धीरे उनकी ठीक होने लग जाती है। लाइक सब्सक्राइब करके जाना।